વડોદરાના પાવાગઢ ખાતે મહકાળી મંદિર ટ્રસ્ટના હોદ્દેદારો સામે કાર્યવાહી કરવાના હેતુથી સમસ્ત વડોદરાના જૈન સંઘના આગેવાનો જૈન સંઘના સંતો સાથે વડોદરાના કલેક્ટર બીજલ શાહના નિવાસસ્થાને એકત્રિત થઈ રજૂઆત કરવામાં આવી હતી વડોદરા હાલોલના યાત્રાધામ પાવાગઢમાં હજારો વર્ષ જૂની ભગવાન નેમિનાથ સહિતના સાત જૈન તીર્થકરની મૂર્તિઓ રવિવારે સાંજે તોડી પાડવામાં આવતા રાજ્યભરમાં જૈનોમાં પાવાગઢના મહાકાળી મંદિરના ટ્રસ્ટના હોદ્દેદારો સામે રોષની લાગણી ભભૂકી છે આ કૃત્ય આચરણના ટ્રસ્ટના હોદ્દેદારો સામે કાર્યવાહી કરવામાં આવે એવી માંગણી જૈન સમાજના અગ્રણીઓએ કરી હતી યાત્રાધામ પાવાગઢ ઉપર ભગવાન નેમિનાથ સહિત સાત તીર્થકરની મૂર્તિઓ ખંડિત કરાતા જૈનોમાં ભભૂકી ઉઠેલો રોષ ટ્રસ્ટ દ્વારા નવો રસ્તો બનાવવાનો હોવાને અને સીડી બનાવવાના નજીવા કારણો આગળ ધરીને મૂર્તિઓ તોડી પડાઈ હોવાનું જૈન અગ્રણીઓ આક્ષેપ સાથે જણાવ્યું હતું પાવાગઢ ખાતે ભગવાન એમિના સહિતના સાત જૈન તીર્થકરોની પ્રતિમાઓની મહાકાળી ટ્રસ્ટના હોદ્દેદારોના ઇશારે ખંડિત કરવામાં આવી હતી આ કૃત્યના પગલે જૈન ભાવિકોમાં રોષની લાગણી ભભૂકી ઉઠી છે પ્રથમ તસવીરમાં ખંડિત થયેલી જૈન તીર્થકરની પ્રતિમા ફરીથી પ્રસ્થાપિત કરવામાં આવે તેવી માંગણી સાથે શ્રી સમસ્ત વડોદરા જૈન સંઘના પ્રમુખ દિપક્ષાની આગેવાની હેઠળ સાધુ સંતો અને જન જૈન અગ્રણીઓ સાથે કલેક્ટરને આવેદનપત્ર આપીને રજૂઆત કરી હતી અને જો ત્રણ દિવસમાં ખંડિત થયેલી મૂર્તિઓને પુનઃસ્થાપિત નહીં कर आंदोलन तो चीमकी श्री समस्त वडोदरा जैन संघे संघी इसके अंदर प्रतिक्रिया यही है कि हमारे बाईसवें तीर्थंकर निमीनाथ भगवान जो पूरा विश्व जैन अजैन वहाँ हमारी कुल देवियां हैं देवी देवता हैं तीर्थंकर हैं उस तीर्थंकरों की प्रतिमा को एक ही प्रतिमा नहीं सांसद प्रतिमा वहाँ पर उन प्रतिमाओं की एक दुर्दशा की है और कचरे के डब्बे के अंडर डाल दिया आस्था का केंद्र है पर यह हमारे भगवान के तीर्थंकरों के साथ में अगर ऐसी स्थिति होगी तो वहाँ ट्रस्टी कहाँ थे मैनेजमेंट कहाँ था मैनेजर कहाँ थे इसके पीछे कोई शंका की भी आ रही है या इसके अंदर किसी का हाथ है अगर इसके अंदर समय मैं समा आपके माध्यम से एक संदेश ये देना चाहूँगा कि समाज के अंदर जितने हमारे ट्रस्टीगण है जितनी जैन समाज है सकल संघ सकल संघ को वर्तमान समय में बाहर आना चाहिए साधु भगवान तो आ रहे हैं साधु भगवंतों की मर्यादा अपनी अपनी पर श्रावकों की मर्यादा है कि वहाँ क्षेत्र में जाएँ वहाँ पर वार्तालाप करें खाली कच्ची रोटियां सेकने से मीडिया में आने से फोटो से, से डेवलपमेंट नहीं होगा वहाँ हकीकत जानकारी को पहचानना जरूरी है हकीकत क्या राज्य था क्या कारण बने क्या स्थिति बनी और हम लोग जैन समाज बहुत कम है इतने कम संख्या में होने के बावजूद ही हमारे ऊपर ही ऐसे हमले क्यों हो रहे आपको बीच में पता बीच में संकेश्वर अरे सीकर जी की घटना घटी बीच में और घटना आई फिर में और घटना आई और पाली तरह हर क्षेत्र की घटनाएं घटती जा रही है और साथ साथ में दुखी की बात इसके साथ में आपने देखा होगा हैदराबाद संतों के साथ घटना घटी फिर साधु भगवान भरूच में पट्टों से मारा गया फिर जामनगर साधु भगवान पर ये कब तक चलेगा कब तक जैन साधे इसलिए बड़ौदा सकल संघ को हम तो यही कहना चाहते हैं कि आप कंधे से कंधा मिला के हमारे साथ चलो हम आपके साथ में जैन शासन की शोभा रक्षा करने के लिए ये हमारा धर्म है हमारा धर्म सिद्ध अधिकार है कि हम जैन शासन के लिए मर मिट जाए प्रगति कर जाए पर वहाँ बैठना पड़े तो बैठेंगे पर हम प्रदर्शनी उस हादसे से नहीं करेंगे कि भगवान महावीर के माध्यम से जो मार्ग दिया है हिंसक घटनाओं पर हम ध्यान नहीं देते अहिंसा की पूजा दी है अहिंसा का मार्ग दिया है और भगवान ने दिया जी और जीने दो उस मार्ग की लय को शांति वातावर दान करने से लिए हम बात करने के लिए भी सामने तैयार है सीएम साहब आएंगे तो उसके लिए भी तैयार है गृह मंत्रालय आएगा उसके लिए भी तैयार है और मैं पहुंच भी रहा हूं भारत सरकार के दो तीन दिन के बाद स्विवाह अल्पसंख्यक के जो मंत्री है वर्तमान में बिटू जी जो बने पंजाब से या जो भी बने तो मैं हम पहुंच भी रहे हैं वार्तालाप करेंगे और इस मुर्दे को जब तक कुर्सी ना हिले और जब तक जब तक हमको शांति नहीं होगी तब तक हमारे भगवान वापिस यथावत स्थान पर नहीं बैठेंगे अगर उनकी क्षमता नहीं है वो पूजा नहीं कर सकते प्रगति नहीं कर सकते तो हमारे सकल संघ के बड़ौदा के संघ के या अन्य सकल संघ के हाथों में भगवान दे वहाँ पर वयावत पूजा कार्य प्रगति रिकॉर्ड हर कार्य के लिए समाज तैयार है इसमें कोई दो दौराय की शंका नहीं है ये अति दुख हमारा आत्मा का हीरा है और हमारी तीर्थंकर भगवानों के साथ में अगर ये घटी तो आज सकल धनेंद्र पद्मावती संघ आचार्य भगवान जितने बड़ौदा संघ के अंदर हमारे नरेंद्र जी मैं तो नरेंद्र जी कहता हूँ नीले जी जो भी नाम है साधु भगवान जितने भी यहाँ पर विराजे एम सी जितने भी तो एक ही संदेश है कि हम आगे से आगे कंधा मिला के इसकी खोज पे जाएं और उसकी स्थापना वापिस यथापत वहीं हो ये तई मैं आपको कहना चाहता हूँ